الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی کی ہر ایک ریاضت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ دین ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین ہم اور آپ کو اپنے رب سے جوڑتا ہے ہم اور آپ کو اپنی زندگی کے مقصد سے جوڑتا ہے ہم اور آپ کو دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ پر کامیابی اور کامرانی کی راہ سے جوڑتا ہے اور جو دین ہم اور آپ کو اس دنیا کا سب سے بہتر انسان بھی بناتا ہے اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب ترین بندوں میں شامل ہونے کا سبب بھی بنتا ہے حاضرین جمعہ ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ جو ایام ہم پر سے گزرے اور گزر رہے ہیں ان دنوں دو عظیم عبادتیں ہم اور آپ یا امت مسلمہ کے افراد انجام دیتے ہیں ایک حج بیت اللہ ہے جو اسلامی شریعت کا رکن ہے دین اسلام کی پانچ بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے اور دوسری عید الاضحیٰ ہے قربانی کی عید ہے
जो साल में आने वाली दो ईदों में से एक ईद है, और हम ये भी जानते हैं कि हमारी इन दोनों इबादतों का ताल्लुक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम सीरत और उनकी अपनी जिंदगी के अजीम वाकियात, जो दरअसल अल्लाह ताला की बंदगी के नमूने हैं, उन वाकियात से ये दोनों की दोनों बातें वाबस्ता हैं, ताल्लुक रखती हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सबसे ज्यादा मुशाबहत रखने वाला करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन है, इस दीन की असल दीन इब्राहिमी है, यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वही तौहीद और शिर्क की बुनियादी तालीम नबी अलैहिस्सलाम की दीन की बुनियाद है। हम और आप इस वक्त जब इन इबादतों को अंजाम दे के आगे बढ़ रहे हैं, तो हमारे इस समाज का हर मुसलमान बच्चा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम का तज़किरा सुनता है, वो खुतबात में सुनता है, वो घरों में सुनता है, और अगर घर में कुर्बानी के हवाले से गुफ्तगू हो, बच्चों को पता चलता है कि ये कुर्बानी दरअसल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माईल की कुर्बानी देने के लिए जो आमादगी जाहिर की थी, उसकी याद ताजा करवाने के लिए अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर करदा बंदगी का एक मिसाल है, बंदगी का एक नमूना है, यह बात हमारे समाज में आती जाती है। लेकिन भाइयों, आप और मैं अगर कुरान मजीद पढ़कर देखें, तो कुरान मजीद हम और आपको एक अहम पैगाम यह देता है कि देखो, यह हज की मुनासबत हो कि कुर्बानी की ईद की मुनासबत हो, सीरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैरवी करने का जो हुक्म अल्लाह ने दिया है, वो इन दो चीजों तक महदूद नहीं है। इन दो इबादतों तक ही तुम्हारा मामला हजरत इब्राहीम की सीरत से सबक लेने का महदूद नहीं रहना चाहिए। तुम्हें अल्लाह ताला ने हुक्म ये दिया है कि तुम इब्राहीम की मिल्लत की पैरवी करो। सीरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलने वाला हर सबक जिसकी ताईद और अल्लाह के जिसकी ताईद और उसकी तारीफ या उसकी सना या उसकी बड़ाई प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मिलती है, हर सबक को हम और आपको अपनी जिंदगी में अपनाना चाहिए। इसलिए कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत बड़ी ही गैर मामूली सीरत है, और खास तौर पर अगर कौम मुशरिक कौम हो, बुतपरस्त कौम हो, किसी कौम के अंदर शिर्क का रिवाज ज्यादा हो, तो ऐसी कौम के लिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत में तो कदम कदम पे अल्लाह ताला ने नमूना रखा है कि शिर्क की पहचान खुद कैसे करोगे, शिर्क की पहचान समाज के लोगों के सामने कैसे करवाओगे, लोगों को तौहीद और शिर्क का फर्क कैसे समझाओगे, और कैसे हकीमाना उसलूब से अपने बाप को समझाओगे, कैसे अपनी कौम के समझदार लोगों को समझाओगे, कैसे तुम अपने समाज के हर छोटे बड़े को समझाओगे, और तौहीद और शिर्क का फर्क जो बुनियाद है हर दीन की, जो बुनियाद है दीन इस्लाम की, इस फर्क को कैसे समझाओगे बतलाओगे। इस बाब में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत मेरी और आपकी कदम कदम पर रहनुमाई करती है। इस हवाले से आज जो पहली बात मैं आप हजरात और खवातीन के सामने रखना चाहता हूं, वो ये कि भाइयों, हमारे समाज में एक हिस्सा ऐसा है जिसे हमें जिंदा करने की जरूरत है, जो हम भूल चुके हैं और उसकी जगह दूसरी चीजों ने ले ली है, वो ये कि हम अपनी औलाद को, अपने घर की औरतों को, अपने समाज के अनपढ़ और गंवार किस्म के लोगों को अपने अंबिया की सीरतें नहीं पढ़ाते, नहीं बताते। हम अपने बच्चों को अपने अंबिया के हालात से वाकिफ नहीं करवाते। हम अपने घर के बच्चों को अपने असलाफ, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, अइम्मे दीन, उलमाए किराम, जिन्होंने सही तरीके पर दीन पे चलकर हमारे सामने अमली नमूना पेश किया, ये हम लोगों के सामने नहीं बनकर रख पाते। नतीजा क्या होता है? इसके नतीजे में हुआ ये कि जहां हम बच्चों के दिलों में वो कहानी, वो किस्से जो मफरूजा हैं, उनकी जगह ये सच्चे वाकियात बिठाकर उनकी तरबियत की सही बुनियाद रख सकते थे, जो सही बुनियाद हम कायम कर सकते थे, हम वो ना कर सके, तो बच्चों के जहन की जो जरूरत थी, उनके मिजाज में जो किस्सा गोई से लुत्फ अंदोज होने का मिजाज था, उस जगह हमने कार्टून के जरिए फुल की, हमने वो जगह
मुख्तलिफ किस्म के सीरियलों के जरिए फिल की, हमने वो जगह मुख्तलिफ किस्म की फिल्मों से पूरी की। नतीजा ये है कि समाज में जो सुधार हम चाहते हैं वो सुधार कमा हक़हू नजर नहीं आता है। भाइयों, इस हवाले से आज जो पहला पैगाम मुझे आपको देना है वो ये कि हम इस अय्याम से गुजरते हुए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नाम को जानते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम इन दोनों अजीम शख्सियतों के इक्का दुक्का काम को जानते हैं। जरूरत इस बात की है कि हम इन अंबिया की सुबह शाम को जानने वाले बने। हमारे बच्चों को पता होना चाहिए कि अंबिया की सीरतें क्या थी, बंदगी क्या होती है, अल्लाह का बंदा बनने का मतलब क्या होता है, कुर्बानी का मतलब क्या होता है। हम ये पैगाम अपने बच्चों को देना चाहते हैं, उसका इससे बेहतर कोई तरीका नहीं कि मां अपने बच्चों को दूध पिलाने के साथ उनकी घुट्टी में ये वाकियात पिलाती रहे। बाप अपने बच्चों को खेलने के लिए मुख्तलिफ जराए देने से बढ़कर अपने बच्चों के सामने इन अंबिया की, हमारे असलाफ की, सहाबा की, ताबीन की सीरतों को इनकी घुट्टी में पिलाने की कोशिश करें। यकीन मानो भाइयों, जो काम ऐसी तरबियत कर सकती है वो बड़ी बड़ी दावतें, बड़ी बड़ी तबलीग, बड़ी बड़ी तकरीरें नहीं कर सकती। आज हमारे समाज का एक बहुत बड़ा अलमिया ये है कि ये वाकियात जैसे हम पर से गुजर जाते हैं, हम भी इन वाकियात पर से वैसे ही गुजर जाते हैं। ये आए, सुबह आई, शाम हुई, सुबह आई, शाम हुई, हमें पता न चला, ऐसे ही ये वाकया हमारे सामने आया, हम गुजर गए। न खुद हमने सबक लिया, न अपने बच्चों को पढ़ाने की कोशिश की, नई नस्ल को सही राह पे लाने के लिए, रब की पहचान देने के लिए, शिर्क की पहचान देने के लिए, अल्लाह के हुकूक की मारिफत देने के लिए, नबी अलैहिस्सलाम की पहचान देने के लिए, दीन इस्लाम का तारुफ देने के लिए और इन सबसे मोहब्बत पैदा करने के लिए यह जरूरी है कि हम और आप यहां रुककर इहतिसाबी नजर डालें, मुहासबा करें, जायजा लें, अपने आप से पूछें कि हम और आपने अपने बच्चों को किस हद तक यह सबक पढ़ाने की कोशिश की कि यह तुम्हारे अपने उस्वा हैं, नमूना हैं। अल्लाह ने यही तो कहा, ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, फिर हमने आपकी तरफ वही भेजी, प्यारे नबी से खिताब करते हुए अल्लाह ने कहा, फिर हमने आपकी तरफ वही उतारी, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, कि आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की पैरवी कीजिए। यह नबी को हुक्म है तो बिलवास्ता नबी के उम्मतियों को हुक्म है, यह मुझको और आपको हुक्म है और हमारे जरिए हमारे बच्चों तक यह पैगाम पहुंचना चाहिए। इसलिए कि आज के बच्चे कल के जवान हैं, कल की उम्मत मुस्लिमा यही तो हैं, इनको हम और आपको सुधारने संभालने की कोशिश करनी चाहिए। भाइयों, आज इस खुतबे जुमा में पहला पैगाम जो मुझे देना था वो यही पैगाम था कि ये ईद गुजर जाती है, कहीं ऐसा ना हो कि हम भी ईद पर से गुजर जाएं, जो सबक हकीकत में इनकी सीरतों से लेना चाहिए वो लिए बिना गुजर जाएं, ऐसा तो ना होने पाए, इसकी फिक्र हम और आपको करनी चाहिए। भाइयों, अगर हम और आप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत का बारीकी से जायजा लेते हैं, यकीन माने बड़ी माला माल सीरत है। आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत पढ़ें, बुनियादी पैगाम आपको यह मिलेगा कि बंदा बंदा कैसे बनता है, अल्लाह की बंदगी क्या होती है, हम और आपको अल्लाह ताला की बंदगी के लिए कैसा होना चाहिए, हम कब अल्लाह के बंदे बनेंगे और कैसे अल्लाह के बंदे बनेंगे, ये इब्राहिम की सीरत मुझको और आपको हर कदम पे सिखाएगी। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं आपके सामने सीरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ दुरूस एक दो तीन करके गिनाता जाऊं, तफसील करूं, लेकिन बुनियादी पैगाम देने के बाद आज एक अहम सबक आपके सामने रखना चाहता हूं। भाइयों, सीरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक अहम सबक तवक्कुल है। अल्लाह तबारक व तआला पे तवक्कुल करने वाला वो बंदा था। तवक्कुल अल्लाह तबारक व तआला की इंतहाई अजीम इबादत है, बल्कि बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि तवक्कुल ही दीन का खुलासा है, तवक्कुल ही असल बंदगी है अल्लाह ताला की, तवक्कुल ही असल अल्लाह ताला की इबादत है, तवक्कुल ही दीन का निचोड़ और खुलासा है, यहां तक बाज़ अहले इल्म ने लिखा है। वजह क्या है? इसलिए कि इसी तवक्कुल को समझने वाला मुवहिद होता है और इसी तवक्कुल को न समझने वाला मुशरिक हुआ करता है। आप याद रखना इस बात को, जिसने तवक्कुल को समझकर अपनी जिंदगी में तवक्कुल को अपना लिया वो शिर्क से निकल जाता है
और जो आदमी तवक्कुल को न समझे उसकी जिंदगी में शिर्क किसी भी लम्हे दाखिल हो सकता है, कभी शऊरी कभी गैर शऊरी, कभी इख्तियारी के अपनी मर्जी से आगे बढ़कर इख्तियार करता है शिर्क जानकर भी, लेकिन कभी ऐसा भी होता है उसे वो शिर्क नहीं समझता फिर भी शिर्क ना समझ कर भी इख्तियार करता है। ये इंसानी जिंदगी के अंदर शिर्क से बचाने के लिए बुनियादी चीज है तवक्कुल के मानव मफहूम को समझ कर अपनी जिंदगी में तवक्कुल को इख्तियार करना। इसीलिए याद रखना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमाम तौहीद थे, तौहीद के इमाम थे, तो हजरत इब्राहिम इमाम तवक्कुल भी थे, तवक्कुल के बाब में भी इमाम थे। आप याद रखो भाइयों, ये जो तवक्कुल कहते हैं ये बड़ी अहम इबादत है, बल्कि मैंने जैसे कहा बाज़ इल्म ने लिखा दीन का खुलासा इबादत का खुलासा ही तवक्कुल है। वो कैसे? अरबी जबान में तवक्कुल कहते हैं, तवक्कुल लफ्ज तवक्कुल क्या है, आज हमारे समाज में तवक्कुल का लफ्ज भी गलत है। आप जानते हैं आपके शहर में एक मजार है तवक्कुल के नाम से जानी जाती, वो तवक्कुल है, वो भी तवक्कुल हो गया। जहालत की इंतहा तवक्कुल भी लोगों को नहीं पता। लफ्ज तवक्कुल का माना अगर आप उसकी गहराई में उतर कर देखें तो पता यह चलता है कि यह इतनी प्यारी चीज है कि हर इंसान लपक कर अपना लेगा, अगर हम समझा ले जाए लपक कर हर आदमी इसे अपनाना चाहेगा। अरबी जबान में लफ्ज तवक्कुल या वकाला का माना क्या होता है? असल में इसका माना होता है कि आप किसी आदमी के हवाले कर दें किसी काम को, किसी चीज को, किसी मामले को। और खास तौर पर कोई मामला आपको लगता है कि मैं नहीं कर सकता या मुझसे बेहतर कोई और कर सकता है, या तो खुद को यह समझ करके मैं नहीं कर सकता या ये समझ करके मैं कर सकता हूं मुझसे बेहतर कोई और कर सकता है, इसको वकाला कहते हैं, अरबी जबान में वकील बनाना कहते हैं। आप जानते हैं मुकदमात की पैरवी के लिए आदमी अपना वकील मुकर्रर करता है, क्यों रखता है? इसलिए कि उसे पता है कि मैं अपना मुकदमा सही ढंग से कानून की जबान में और जिस अंदाज में रखना चाहिए जिससे मेरा हक खुलकर जाहिर हो कि मैं वाकई हकदार हूं, मेरा दावा वाज़ह तौर पर जज के सामने आए, ये इस्तेआत मेरी नहीं, मेरी काबिलियत नहीं, इसीलिए मैं एक वकील का सहारा लेता हूं कि मेरा मुकदमा रखा जाए जज के सामने। मतलब ये होता है कि आप सामने वाले पे भरोसा करते हैं खुद से ज्यादा, सामने वाले पे एतमाद करते हैं खुद से ज्यादा, या तो इसलिए कि आप खुद को नाकारा समझते हैं या फिर इसलिए कि आप अपने आप को कुछ भी समझते हैं, अपने आप को 30 मार खां समझते हैं, लेकिन फिर भी आप समझते हैं कि मुझसे बहरहाल बेहतर ये काम करेगा। इस वकील, इसको कहते हैं वकील बनाना। आदमी अपने आप को दूसरे के ऊपर एतमाद करके अपने मामला तो उसके हवाले कर दे तो फिर इसको वकील कहा जाता है। तवक्कुल का क्या मतलब है भाइयों? तवक्कुल का मतलब यह है कि अपनी जिंदगी के सारे मामलात अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा करके अल्लाह ताला के हवाले कर देना, अल्लाह पर भरोसा करके अल्लाह तबारक व तआला के हवाले कर देना। वो कैसे? इस्लामी शरीयत हम और आपको बताती है कि देखो जिंदगी जीने का तुम्हारा जो भी मामला हो, तुम्हारे रोज की कमाई का मामला हो, तुम्हारी अपनी सेहत मरज, तुम्हारे अपने झगड़े, तुम्हारी अपनी मोहब्बतें, तुम्हारे अपने ताल्लुकात, तुम्हारे अपने मामलात, जिंदगी की सुबह शाम के हर मसले को अल्लाह ने इस दुनिया के अंदर दारुल असबाब बनाया, इस दुनिया को असबाब से जोड़ कर रखा है। आप निवाला अपने मुंह में रखना चाहते हैं, उसके पीछे कई लोगों को मेहनत करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, वो बीज बोने से लेकर खेत की सिंचाई से लेकर अनाज निकालने, बाजार में लाने, बेचने, फिर अनाज को पीस कर रोटी बनाने और अपना हाथ बढ़ाकर अपना लुकमे अपने मुंह तक लाने तक असबाब इख्तियार करने का अल्लाह ने हुक्म दिया। जिंदगी के हर मैदान में अल्लाह ने असबाब इख्तियार करने का हुक्म दिया। आपको बीमारी लाहिक होती है, जाएं जाकर मुतअल्लिका दवाई आप लें, कभी डॉक्टर कभी हकीम कभी खुद अपनी अपनी मालूमात के मुताबिक आप दवाई लें। और कभी ऐसा भी होता है कि नई बीमारी आती है तो आपको हुक्म है कि जाएं दवाएं तलाश करें, दवाओं पर तहकीक करें, रिसर्च करें, दवाएं लाएं। दुनिया को अल्लाह ताला ने दारुल असबाब बनाया, लेकिन एक सबक अल्लाह ने यह पढ़ाया है कि याद रखना ये सारे के सारे असबाब हैं, इन असबाब में खुद तुम्हें फायदा या नुकसान पहुंचाने की ताकत अल्लाह ने नहीं दी है। वो अपनी मर्जी से तुम्हारा भला या बुरा नहीं कर सकते,
दुनिया की कोई ताकत खुद अपने बल पे अपनी मर्जी से सामने वाले का नुकसान नहीं कर सकती। ये असबाब हैं, लेकिन इन असबाब को मुअस्सिर बनाना ना बनाना ये सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में, अल्लाह ताला ही के इख्तियार में। ये सारे असबाब हैं। दुनिया को अल्लाह ताला ने दारुल असबाब बनाया और हुक्म दिया है कि सबब इख्तियार करो, लेकिन इन तमाम असबाब के मुअस्सिर होने ना होने, फायदा पहुंचाने ना पहुंचाने, नुकसान पहुंचाने ना पहुंचाने का मामला सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला के हाथ में। आप जानते हैं लोग सबसे ज्यादा जिन, भूत, परे, जादू से डरते हैं। अल्लाह ताला ने कहा जादूगरों का तज़किरा करते हुए, वमा हुम बिदारिन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, दुनिया में किसी का ये बाल भी बाका नहीं कर सकते, इल्ला बिइज़्निल्लाह, मगर ये कि अल्लाह ताला की मर्जी हो, अल्लाह की इजाजत हो। याद रखना भाइयों, तवक्कुल यहीं से असल में शुरू होता है, ये बात याद रख लेना। बड़े से बड़ा दुश्मन, ताकतवर से ताकतवर, असबाब रखने वाला क्यों ना हो, वो सारे असबाब इख्तियार भी कर ले, अल्लाह ना चाहे कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता और कोई हमारा फायदा भी नहीं कर सकता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के ये अल्फाज थे ना, अल्लाह के नबी पढ़ा करते थे, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैत, अल्लाह ताला तू अगर दे ना दुनिया की कोई ताकत रोकने वाली नहीं, वला मुतिअ लिमा मनअत, और अगर तू रोक ले तो दुनिया की कोई ताकत देने वाली नहीं है, वला यनफउ दल जद्द मिनकल जद्द, कोई आदमी कितने ही नसीब वाला क्यों ना हो, मर्जी तेरी ना हो तो किसी का नसीब किसी के काम नहीं आता है, मर्जी तेरी है, अव्वलो आखिर तेरा ही इख्तियार चलता है। भाइयों, इस्लामी शरीयत ये कहती है सबब इख्तियार करो, लेकिन ईमान ये रखो कि सबब इख्तियार करने से पहले, सबब इख्तियार करते हुए, सबब इख्तियार करने के बाद सिर्फ और सिर्फ उसमें फायदा अगर कोई दे सकता है तो वह अल्लाह तबारक व तआला है। अब तवक्कुल का यहीं से असल में माना शुरू होता है कि हम असबाब इख्तियार करके भी अपने आप को असबाब के हवाले नहीं करते, हम अल्लाह के हवाले अपने आप को करते हैं। हमारा एतमाद असबाब पर नहीं होता, हम असबाब पर एतमाद नहीं करते, असबाब से ज्यादा और असबाब के अलावा अल्लाह, असबाब पर एतमाद किए बगैर सीधे अल्लाह तबारक व तआला पे हमारा भरोसा और यकीन होता है, और यही असल में तवक्कुल है। क्यों भाइयों, देखो ये मसला याद रखो, ये मसला आप अच्छी तरह से याद रखो, इस्लामी शरीयत हम और आपको यह बताती है कि अल्लाह तबारक व तआला मालिकुल मुल्क है, हर किस्म की बादशाहत का मालिक है, उसी के इख्तियार में सारी चीजें, अल्लाह ने किसी और के इख्तियार में कुछ नहीं दिया, अल्लाह ताला ने किसी और के इख्तियार में कुछ नहीं दिया है। इसीलिए इस्लामी शरीयत कहती है कि तुम्हें जायज सबब इख्तियार करना चाहिए, लेकिन असबाब इख्तियार करने से बढ़ के अल्लाह तबारक व तआला पे भरोसा करना चाहिए। और जब कोई बंदा इस दर्जे पर पहुंच जाता है, कोई बंदा इस दर्जे पे पहुंच जाता है कि वो अल्लाह पर ऐसा यकीन रखता है कि अल्लाह ताला मेरे सारे मामला तेरे ही पास हैं, मैं दवा खाता हूं लेकिन उम्मीद तेरे से रखता हूं, मैं मेहनत करता हूं लेकिन भरोसा तुझ पे रखता हूं, मैं सबब इख्तियार करता हूं लेकिन मेरा यकीन सबब पर नहीं तुझ पर है, मैं दुनिया की सारी कोशिशें मेहनतें, दुनिया में जो कुछ अल्लाह ताला ने यह निजाम चलाया उस निजाम से जुड़ता हूं लेकिन हकीकत में मेरा दिल तुझी से जुड़ा रहता है, ये तवक्कुल अब जब बंदे के अंदर पैदा हो जाता है तो गोया वो ये मानता है कि सारी कायनात मखलूक है, अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह ताला ही मालिकुल मुल्क है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यही सबक सिखाया। आप सोचो, एक अकेला इंसान है, पूरी कौम है, सारे बुतों को तोड़ देते हैं और अल्लाह ताला का तआरुफ करवाने की कोशिश करते हैं। अब बताओ किसी आदमी के अंदर इतनी हिम्मत कहां से आती है, इतना हौसला कहां से आता है, इतना एतमाद कहां से आता है, इस कदर ज्यादा जुरत जवां मर्दी कहां से आती है। ये यही यकीन है कि रब मेरा, मैं रब का पैगाम पहुंचा रहा हूं और जब मैंने अपने आप को उसके हवाले कर दिया है तो मुझे दुनिया के जाहिरी असबाब से, इन लोगों से डरने की जरूरत नहीं सच्ची बात बताने के बाब में, इन लोगों से डरने की जरूरत नहीं सच्ची तालीम रखने के लिए, बुतों को तोड़ा, अकेले पूरी कौम का सामना किया, लेकिन तवक्कुल अल्लाह पर है जो उनकी रहनुमाई कर रहा है। आपको पता है पूरी कौम के सामने एक चैलेंज कर लिया, एक मुनाजरा कर लिया,
कभी सितारों का हवाला दिया, कभी चांद का हवाला दिया, कभी सूरज का हवाला दिया, पूरी कौम को समझा रहे हैं कौन सा यकीन है जो उनको यकीन के उस गहराई में उतारे हुए हैं कि सारी कौम के यकीन को हिला रहे हैं, जो गलत है उस गलत यकीन को अपनी जगह से हिला रहे हैं। आप सोचें, एक आदमी कभी कभार पूरी कौम को एक तरफ देखकर खुद के बारे में शक में मुबतला हो जाता है, कहीं मैं तो गलत नहीं, इतने सारे लोग गलत नहीं हो सकते, मैं तो गलत नहीं। लेकिन कौन सा यकीन है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अंदर कि अकेले खड़े हैं पूरी कौम को बता रहे हैं कि यकीन की जो दौलत मेरे पास है वही सही है, और तुम्हारा यकीन यकीन नहीं, अवहम व खुराफात पर मबनी तुम्हारा दीन है। यह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वही एतमाद है, वही तवक्कुल अल्लाह पे भरोसा है जो उनकी रहनुमाई कर रहा है। आपको पता है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया जा रहा है, या ऐसा नहीं कि एक झटके में हुआ, ऐसा नहीं कि अचानक आग लगा दी गई फेंक दिया गया, बाकायदा मंसूबा बंदी के साथ एक लंबा वक्फा गुजरा है। आप सोचें, एक आदमी को पता है आग जल रही है, जलाई जा रही है और खूब भड़काई जा रही है, अब मुझे उसमें फेंका जाने वाला है, किस जहनी कैफियत से आदमी गुजरता है, जिंदगी का एक एक लम्हा उस वक्त किस कदर ज्यादा सब्र आजमा होता है, कितना मुश्किल होता है। ऐसे मौके पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम साबित कदम है, साबित कदम है, यकीन की वह दौलत हजरत इस्माइल इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास है। वह कहां से आई? हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा सही बुखारी में रिवायत करते हैं, फरमाते हैं कि जिस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने की तैयारी हो रही थी और आग में फेंका जा रहा था, उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जबान पे यही अल्फाज थे, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, मेरे लिए हमारे लिए अल्लाह ताला काफी है, व निअमल वकील, और क्या ही बेहतरीन कारसाज है, क्या ही बेहतरीन भरोसे के काबिल जात है। अल्लाह तबारक व तआला पे यही तवक्कुल तो था। आप सोच नहीं सकते कि आदमी के अंदर तवक्कुल पैदा हो तो कहां से कहां आदमी पहुंच जाता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया, बीवी को, दूध पीते बच्चे को, शीरखार बच्चा, छोटे बच्चे को एक ऐसे सहरा में छोड़ दो जहां जीने का कोई सबब नहीं, कोई सामान नहीं, ना दाना ना पानी, कोई चीज नहीं है, सिर्फ सहरा ही सहरा है, और सहरा में आदमी दाने पानी की तलाश में तो निकल सकता है लेकिन दाना पानी मैसर नहीं आता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां छोड़ रहे हैं अपनी औलाद को। आप बताएं कैसा जिगर चाहिए अपनी औलाद को ऐसे मुकाम पे छोड़ने के लिए, कैसा जिगर चाहिए अपनी बीवी को ऐसे मुकाम पे छोड़कर निकलने के लिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कहां से वो बात आई? वही तवक्कुल है, अल्लाह पे भरोसा है कि रब का हुक्म है तो मैं अमल करूंगा, मुझे उसके बाद सोचने की जरूरत नहीं, मेरा काम अल्लाह की मानना है, उसके बाद काम उसका है मेरा नहीं, मुझे अल्लाह ताला के हुक्म को मानना है और उसी पे भरोसा करना है, छोड़कर चले आए। आपको पता है हजरत हाजर, हजरत हाजर या हाजिरा अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से एक सवाल पूछती हैं कि इब्राहिम यहां हमें छोड़कर जा रहे हो या अपनी मर्जी से है कि अल्लाह ताला के हुक्म से है? सुभान अल्लाह, वो पूछती हैं कि इब्राहिम ये हमें अल्लाह ताला के हुक्म से छोड़ रहे हो या अपनी मर्जी से? हजरत इब्राहिम ने कहा ये अल्लाह ताला का हुक्म है। तो हजरत हाजर ने जो बात कही हदीस में, ये अल्फाज उनके मनकूल हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा, हजरत हाजर ने कहा अगर अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह हमें जायन नहीं करेगा। ये तवक्कुल है, ये यकीन है एक बंदे का कि मैं नफा और नुकसान के सारे मामलात में अल्लाह पर भरोसा करता हूं, जहां असबाब है वहां असबाब इख्तियार करके, और जहां असबाब मयसर ना हो वहां असबाब न इख्तियार करके भी अल्लाह पे भरोसा है। असबाब हो तो असबाब इख्तियार करके करें, और असबाब ना हो तो आप असबाब के बगैर अल्लाह ताला पे भरोसा करें, लेकिन आपका असल एतमाद अल्लाह तबारक व तआला पे होना चाहिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यही यकीन रखा। फल क्या मिला? फल क्या मिला? एक भी मुकाम ऐसा नहीं जहां अल्लाह ने हजरत इब्राहिम को बेयारो मददगार छोड़ा हो। तवक्कुल का यह फायदा अल्लाह ने यह दिखा।
दिखाया कि एक भी मुकाम ऐसा नहीं जहां शैतान हजरत इब्राहिम के मुकाबले में कामयाब हो गया हो। हर जगह अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम का साथ दिया। और अल्लाह के बंदो, कहीं ये ना समझ बैठना कि ये साथ सिर्फ ईमान अंबिया के साथ है, नहीं। अल्लाह ने कहा वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बु, जो अल्लाह पे भरोसा करता है अल्लाह उसके लिए काफी हो जाता है। मैं और आप भी अगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसे तवक्कुल की कोशिश करेंगे अल्लाह हमारे लिए भी वैसे ही काफी हो जाएगा जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए काफी हो गया था। भाइयों, इस्लामी शरीयत की यही तालीम हमें आज याद करने की जरूरत है। आज हम असबाब वाले हैं, छोटी छोटी चीजें सबब वो भी हमें डरा देती हैं, और छोटा छोटा सबब ना मिले तो भी हम डर जाते हैं। ये हमारा डर, ये हमारी उम्मीदें, ये दुनिया और दुनिया के असबाब से इसलिए जुड़ गई कि तवक्कुल मेरे और आपके दिल में घट गया, हम कमजोर हो गए। आपको पता है खुतबे मसनूना के बाद जो आयत करीमा मैंने पढ़ी, उस आयत में अल्लाह ने एक बड़ी अहम बात कही है, कहा इन्नहु लैस लहु सुल्तानुन अलल लदीना आमनू वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, कि जो लोग अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाकर अल्लाह पर तवक्कुल करने वाले होते हैं, ईमान लाने के बाद अपने रब पर तवक्कुल करने वाले होते हैं, शैतान को ऐसे लोगों पर इख्तियार हासिल नहीं होता। यह आपका तवक्कुल आपका सहारा है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ एक सबब है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ सबब है, यह शैतान से मुकाबले का रास्ता है। और आप देख लेना जो लोग तवक्कुल से महरूम होते हैं वो क्या करते हैं, बिल्ली रास्ता काट जाए तो भी घबरा जाते हैं, शैतान मुसल्लत हो जाता है। जिनके पास तवक्कुल की दौलत नहीं होती वो छोटी छोटी बातों से घबरा जाते हैं, जिंदगी की छोटी छोटी आजमाइशों में परेशान हो जाते हैं, और नतीजा क्या होता है, बंदगी के रास्ते में आगे बढ़ने के बजाय शैतानत के रास्ते पे आगे बढ़ने वाले बन जाते हैं। तफसील का मौका नहीं, तफसील की गुंजाइश नहीं, लेकिन यह पैगाम मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि भाइयों, सीरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से यह सबक याद रखो कि अल्लाह पे पूरा पूरा भरोसा करने वाले बनो। भाइयों, एक मसला यहां ज़िमनन जिक्र कर देना मुनासिब समझता हूं, याद रखना तवक्कुल और असबाब ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। इस्लामी शरीयत हम और आपको बताती है कि अल्लाह ने दुनिया को दारुल असबाब बनाया है, और इम्तिहान असल में यही है कि सबब इख्तियार करो लेकिन तुम्हारा दिल सबब से नहीं जुड़ना चाहिए। तुम दवाई खाओ लेकिन शिफा का मामला डॉक्टर या दवाई से ना जोड़ो, अल्लाह ताला से जोड़े रखो। ये इस्लामी शरीयत का हुक्म है, ये इम्तिहान है कि सबब इख्तियार करो और सबब इख्तियार करके अल्लाह ताला पे भरोसा करो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लो अन्नकुम ततवक्कलून अलल्लाह हक तवक्कुली लरुज़िक्तुम कमा तुर्ज़क़ु अत्तैर तग़दु खिमासन वतरूहु बिताना, तुम अगर तवक्कुल करने लगो जैसे अल्लाह ताला पर तवक्कुल का हक बनता है तो तुम्हें भी वैसे ही रिज्क दिया जाएगा जैसे परिंदों को रिज्क दिया जाता है कि सुबह खाली पेट निकलते हैं शाम में भर पेट वापस लौटते हैं। सुभान अल्लाह, अल इल्म ने कहा अल्लाह ताला ने इसमें तवक्कुल की तालीम, तवक्कुल का हुक्म भी दिया नबी की जबानी, और अल्लाह ताला ने तवक्कुल का तरीका भी सिखलाया। अल्लाह ने कहा परिंदे जैसे तवक्कुल करते हैं, वो कैसे, वो घर में बैठकर परिंदों में बैठकर दाने पानी का इंतजार नहीं करते, वो सुबह तड़के निकल जाते हैं, सुबह सवेरे निकल जाते हैं, वो सबब इख्तियार करते हैं तो अल्लाह ताला उन्हें माला माल करता है। भाइयों, सबब इख्तियार करो, लेकिन जहां सबब ना रहे, जहां सबब ना रहे, कुछ मामलात हमारे इख्तियार से बाहर नजर आते हैं, डॉक्टर जवाब दे देता है अब हमारे इख्तियार में नहीं, दुनिया कहती है कि इसका कोई इलाज आज तक दरियाफ्त नहीं हुआ, आपको लगता है कि तिजारत में मैं ऐसे डूबा हूं कि मैं निकल नहीं सकता हूं, आपको लगता है कि मेरे मामलात मियां बीवी के झगड़े में फुला में उस मुकाम पर जहां से कोई इनको सुधार नहीं सकता, जहां से मायूसी की इब्तिदा होती है ना, असल में समझो कामिल तवक्कुल की इब्तिदा वहीं से होती है। को जो किसी से नहीं होता वो मेरे रब से हो सकता है, जो किसी के इख्तियार में नहीं वो मेरे रब के इख्तियार में, यहां से यकीन पैदा करो। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के दो हवाले सिर्फ देता हूं, देख लो अल्लाह के नबी का तवक्कुल कैसा था। जंगे उहद का मौका है, जंग में अल्लाह के नबी जा रहे हैं, जिरह पे नहीं, लोहे का लिबास पहना, वो लोहे का लिबास जो दुश्मन के तीर या तलवार के वार को रोकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिरह पहनी, जंगे उहद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डबल जिरह पहनी, दो दो जिरह पहनी, दोहरी जिरह पहनी, ये क्यों,
इसलिए कि भरोसा तो अल्लाह ताला ही पर है, लेकिन अल्लाह का हुक्म है मैदान जंग में जा रहे हो तो असबाब पूरे इख्तियार करके जाओ। नबी ने दो दो जिरा पहनी, लेकिन जिंदगी में नबी के ऐसे भी कुछ वाकियात आए जहां कोई सबब बजाहिर नहीं था। अल्लाह के नबी दरख्त के नीचे लेटे हुए, दुश्मन आता है तलवार निकाल लेता है, कहता है मोहम्मद मैं युनकिदू कमिन्नी या मोहम्मद, ऐ मोहम्मद आपको मुझसे कौन बचाएगा। ये वो कौन सा मौका है, ना आप दाएं देख सकते हैं ना बाएं देख सकते हैं, ना आपके पास कोई हथियार है। ये वो मौका है जहां दुनिया का कोई सबब आपके पास नहीं, वहां अल्लाह के नबी का तवक्कुल ये बोलता है अल्लाह मुझे बचाएगा, मेरा रब मुझे बचाएगा। सुभान अल्लाह, यही असल में तवक्कुल है कि जहां असबाब हो वहां सबब इख्तियार करके भी अल्लाह पे भरोसा करो, सबब से अपने दिल को जुड़ने मत दो, और जहां सबब ना हो वहां भी अल्लाह पे भरोसा करो। और आखिरी बात आज के इस खुतबे जुमा में जो आपको मैं बताना चाहता हूं भाइयों, ये तवक्कुल सबसे बड़ी इबादत है। इसका एक बड़ा सबूत यह भी है कि नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई कि इस उम्मत के 70,000 लोग बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में जाएंगे। इस उम्मत के 70,000 लोग बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में जाएंगे, सही बुखारी की रिवायत में। और मुस्नद अहमद की रिवायत में यह भी आया कि अल्लाह के नबी ने कहा इनमें से 70,000 में से हर एक के साथ मजीद 70,000 जन्नत में जाएंगे। एक और रिवायत में यह अल्फाज आए कि अल्लाह के नबी ने कहा पहले पहले अल्लाह ने 70,000 उम्मतियों की बशारत दी, मैंने मेरे रब से कहा अल्लाह ताला मेरी उम्मतियों में से मजीद लोगों को भी यह मौका अता कर, यह खुशनसीबी अता कर, यह दर्जा अता कर। तो अल्लाह ताला ने कहा अब इन 70,000 में से हर एक के साथ मैं 70,000 का वादा करता हूं। गोया सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी की तरफ से ये बशारत हम और आपको मिली है कि इस उम्मत के एक बड़ी तादाद बगैर हिसाबों किताब के जन्नत में जाएगी। उसका सबब क्या है, अहले इल्म ने लिखा, हदीस मुकम्मल अगर आप पढ़ेंगे तो अहले इल्म ने लिखा वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो जो अल्लाह तबारक व तआला पर अपने रब पे तवक्कुल करते हैं, उससे पहले जो आमाल गिनाए वो बदफाली नहीं लेते हैं, वो रुकिया का मुतालबा नहीं करते हैं कि मुझे दम किया जाए मुझ पे फूंका जाए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वला यक्तवून, वो दागने का इलाज नहीं करते। तफसील का वक्त नहीं, अहले इल्म ने लिखा कि ये तीनों चीजों से बचना दरअसल कमाल तवक्कुल की अलामत है। और जब बंदे के अंदर तवक्कुल कमाल के दर्जा का होता है अल्लाह तबारक व तआला बगैर हिसाबो किताब के उसे जन्नत में भेज देते हैं। और अहम बात आपको ये बता दूं, बाज़ अहले इल्म ने यहां तक लिखा है कि अंबिया के बाद इस उम्मत में सबसे पहले जो लोग जन्नत में दाखिल होंगे एक जमात की शक्ल में, वो यही लोग होंगे जो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। इसीलिए याद रखना भाइयों, तवक्कुल की जो दौलत है वो आसान है समझना, इसलिए कि ये तो हमारा ईमान है कि मालिक मुल्कुल मुल्क तो अल्लाह ही, अल्लाह के अलावा कोई नहीं, सारी चीजों का इख्तियार सिर्फ उसी के पास है। तो फिर भरोसा सिर्फ उस पर करने में हमें क्या मुश्किल हो सकती है, क्या दिक्कत पेश आ सकती है। इसलिए दुनिया में हमेशा यकीन के साथ जीने वाले बनो, मुतजब्जिब नहीं, मुतजलजिल नहीं, इसको देख के डरने वाले उसको देख कर भिदकने वाले नहीं, यकीन की दौलत के साथ जीने वाले, जिस यकीन का तकाजा यह है कि दुनिया में जो सबब है वो इख्तियार करेंगे लेकिन सबब से के बजाय अल्लाह तबारक व तआला पे भरोसा करेंगे, इस यकीन के साथ जीने वाले बनो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत का ये सबक हम और आप याद रखने की कोशिश करें। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को सही मानों में अल्लाह पे तवक्कुल करने वाला बंदा बनाए। अल्लाह ने हुक्म दिया कि मोमिनों को चाहिए कि फलयतवक्कलिल मोमिनून, अल्लाह ताला ही पर, मोमिनों को अल्लाह ताला ही पर तवक्कुल करना चाहिए। अल्लाह ताला हम और आपको ऐसा बनाए। हाजिने गिरामी, एक अहम बात आपको मैं ये याद दिलाना चाहता हूं कि इस वक्त मुल्क के तूलो अर्ज में एक मसला ये है कि इस वक्त शदीद किस्म की बारिशों की वजह से कई इलाके सैलाब की जद में आ चुके हैं, बस्तियां की बस्तियां सैलाब में डूब चुकी हैं। सबसे पहले तो आप लोग आफियत मनाइए कि अल्लाह ताला ने आपके शहर को ऐसी आफतों से महफूज रखा है, ये अल्लाह ताला की आफियत है, इस पर अपने लिए शुक्र अदा कीजिए। और फिर उसके बाद उन मुसीबत ज़दा लोगों के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला इस मुसीबत की घड़ी में उनका वाली और मौला हो जाए, उनके सारे मामलात का जिम्मेदार हो जाए, और अगर जरूरत पड़े तो हत्तल इम्कान हत्तल मकदूर यहां से उनकी मदद जिस तरीके से हो सकती है करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने गुनाहों की तौबा नसीब फरमाए, हमारे गुनाहों को मुआफ फरमाए, हमारी छोटी बड़ी इबादतों को कबूल फरमाए। अंबिया सहाबा ताबईन तबे ताबईन सलफ़े सालिहीन की सीरतों से सबक लेने वाला मुसलमान
ایمان بنائے، اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔